जगमग में झूलता चमकदार, कंकड़ लिपटे पपील जकार, कद्दू हंसे पत्ते बोले होश, झाड़ी से ज़ॉम्बी निकले बाहर। करते भूत ट्रेन, हवा और बारिश में तेज रेल। हाँ डरो मत भाई, ये तो आत्मा की बनाई सवारी। जगमग आंखें हरियर खनके, डर अपने भूत कपड़े चमके। ज़ॉम्बी राक्षस डर लग रहा है, भूतिया ट्रेन का ये सफर है। घूमती सुरंग मोड़ पे मोड़, ठंडी हवा से कांपे जो, मकड़ी लटकी चमक धग से, बचाओ मुझे डर लग रहा है। घूरती आंखें चित्र झपके, कुछ तो बातें करने लगे। वो बोले हमें देखे तुम, भूत बिल्ली बोले मैं निकल कर। भूत उड़ते मम्मी हंसे, कद्दू चमके आंखों में चमके। हंसी और चीखे नकली है भूतिया सवारी जो कभी ना रुके। वो करती है भूत ट्रेन, सुरंग हवा और बारिश के बीच। चमकदार उड़ते भूत बोले वो, पर वो सब खेलने के लिए है। पटरी ऊपर रोशनी धीमी, कंकड़ हाथ हिलाती है। चुड़ैल हंसे और मकड़ियाँ झूले, क्या मजेदार डरावनी बात।